Hey guys, due to facing some technical issues, I am re-uploading some of my old videos again. Hope you guys will supporting my videos and channel. Thank you. हेलो गाइस, हमारा आज का टॉपिक एक भोजपुरी गाने की कॉपी के बारे में है जिसे एक दो दफा नहीं बल्कि 8 मर्तबा कॉपी किया गया। गाना मुन्नी बदनाम हुई, हमेशा लोग यही समझते रहते हैं कि ये गाना ओरिजिनल है और कुछ लोग ये समझते हैं कि इस गाने को पाकिस्तानी गाना लड़का बदनाम हुआ हसीना तेरे लिए से कॉपी किया गया है, मगर दोनों बातें ही पूरी तरह से गलत हैं। लौंडा बदनाम हुआ नसीबन तेरे लिए, लौंडा बदनाम हुआ नसीबन तेरे लिए। ये ओरिजिनल गाना सबसे पहले 19 सितंबर 1983 को रजिया बेगम ने भोजपुरी जबान में गाया। फिर ठीक एक साल बाद इस ओरिजिनल गाने को 10 जुलाई 1984 में कॉपी करके फिल्म कुंवारी बहू में शामिल किया गया जिसे आशा भोसले ने गाया। अरे लौंडा हुआ रे बदनाम बशीरन तेरे लिए। फिर ठीक 9 साल बाद इस गाने को पाकिस्तानी फिल्म मिस्टर चार्ली में शामिल किया गया जो कि 1993 में रिलीज हुई थी और इस गाने को पाकिस्तानी लेजेंड उमर शरीफ ने गाया था। एंड आफ्टर 2 years इन 1995 इस गाने को एक मर्तबा फिर से कॉपी करके इंडियन फिल्म रॉक डांसर में शामिल किया गया जिसे बप्पी लहरी और कविता कृष्णमूर्ति ने गाया। ठीक इसके 2 साल बाद एक बार फिर इस गाने के बोल तब्दील करके फिल्म कौन रोकेगा मुझे में शामिल किया गया जो कि 1997 में रिलीज हुई थी और इस बार इस गाने को शैलेंद्रा सिंह ने गाया। फिर इसके अगले ही साल 1998 में इस गाने को एक बार फिर भोजपुरी सिंगर रानी बाला ने गाया और अगेन इस फोक सॉन्ग को एल्बम बलमा बड़ा बवाली में शामिल किया गया। लेट्स मूव टू द ब्लॉकबस्टर बट कॉपीड सॉन्ग। जी हाँ, बिलाखिर इस गाने को एक मर्तबा फिर 12 साल बाद कॉपी करके फिल्म दबंग में 2010 में शामिल किया गया और यकीनन मुझे इस गाने की मजीद तफसीलात तो बताने की ज़रूरत है ही नहीं, खुद देख लें। एंड आफ्टर सम टाइम्स मुन्नी बदनाम हुई का भोजपुरी वर्जन भी मार्केट में आ गया। फाइनली आफ्टर 9 years ऑफ मुन्नी बदनाम हुई, मुन्ना भी बिलाखिर बदनाम हो ही गया। एंड नाउ लास्ट बट आई थिंक नॉट लीस्ट, जी हाँ 20th दिसंबर 2019 को दबंग 3 मूवी रिलीज हुई और इस गाने को एक मर्तबा फिर से नए अंदाज में कॉपी किया गया। If you like my video, please like it, share it, and please don't forget to hit the bell icon for all notifications.